कर उसकी। ये बच्चे चाचा जनाब इधर मुर्गियाँ आई हैं, इधर फिश फार्म भी है और इन्होंने अपना ये सेटअप भी किया है। ये न्यू बिजनेस है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई होप कि आप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। आज जनाब एक और व्लॉग और स्टार्ट ही हम जनाब मोटर बाइक से कर रहे हैं। ये हैं जी आज मेरे ड्राइवर हैं अब्दुल्ला साहब। हेलो अब्दुल्ला। तो आज हम जा रहे हैं जी शायद फार्म हाउस पे, ये हमारे घर के पास ही है। तो लेट्स सी, सुना उधर काफ़ी कोई मुर्गे शुर्गे आए हैं उधर और बहुत पेट लविंग चीज़ें हैं उधर। तो आज जाके देखते हैं कि उधर क्या है, तो फिर इंशाल्लाह आपको बताते हैं वीडियो में। बाकी इधर का व्यू देख लें आप। ग्रीनरी ग्रीनरी एवरीवेयर ग्रीनरी। ये है जी हमारा कश्मीर, माशाल्लाह से। खैर इधर पहाड़ नहीं है, पहाड़ हमसे थोड़े से दूर हैं, पर फिर भी बहुत ग्रीनरी है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, दरिया झेलम पे भी जाएंगे, वो भी हमारे घर के पास ही है। ज़मीनें रेडी हो रही हैं जनाब फसल के लिए, और शिकार का सीज़न भी आने वाला है। वाह क्या बात है जी। सारा साल हम वेट करते हैं शिकार का सीज़न आए, दिसंबर से लेके फरवरी तक। राम राम से राम से राम से राम से, इजी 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 इजी। शाबाश। चेक करें जी व्यू। थोड़ी शाम हो गया, थोड़े से लेट हो गया हम। ये भी ये एंट्री पॉइंट है इसका शायद फार्म हाउस का। अभी आपको जनाब बताते हैं बाकी जो इधर क्या माहौल है। बड़े बड़े फिश फार्म्स हैं इधर। शायद फिश फार्म एंड वुड वर्क्स, ये है जी उसका। ये हाँ जाने दें आगे जनाब, रोकना नहीं है आगे। हाँ जी गाइस, तो अभी हम आ गए हैं इधर। अब इधर मुर्गियाँ आई हैं, इधर फिश फार्म भी है और इन्होंने अपना ये सेटअप भी किया है। ये न्यू बिजनेस है माशाल्लाह ज़बरदस्त। कितनी एज में हो गए नहीं ये, कितनी एज में, कितनी उम्र है इन्होंने? किलो नहीं है ना ये, सॉरी 1 kg है जी। बहुत खूबसूरत है वो, जिसके ना जिसने कैप पहनी है। ये चेक कर लें जनाब। कितने नंबर फीड है? 14 नंबर फीड है। हम बंद करने हो पेने ऑन है। ये जी हमारे वर्कर हैं जो इधर काम करते हैं माशाल्लाह से। तो दुनिया कितने जगह अंडे देने हैं अपने, अंडे आनियाँ पहले बस उधर जाना पैसे ऊपरों जाइए। तो कुत्ता कौन है? हाँ अच्छा ठीक। अच्छा जी अभी हम ना जा रहे हैं, जो इनके पास है ना एग लेइंग मुर्गियाँ, वो दिखाएं आपको जो अंडे दे रही हो। इधर थोड़ा सा अंधेरा है तो मैनेज कर लीजिएगा। ये है जी, ये तो निकलियाँ नहीं है रहा।
ऐसा ओह वाह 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 क्या बात है। ये चेक करें जी इनका ना जो सिस्टम बनाया है इन्होंने, क्या बात है माशाल्लाह। ये सारी जो मुर्गियां ना ये एग लेंगे, ये अंडे देंगे। इधर थोड़ा अंडे है ना, चल ले आते हैं हम तो। ये देखें, दिखाओ जी अब्दुल्ला जी, ये देखें, ये अंडे वाली है। वो सील और मिक्स है, सील नहीं है। दोरा ये थोड़ा इधर लाइट का इशू है, लाइट भी है वैसे। आई थिंक बिजली नहीं है, बिजली मेरे ख्याल है चौधरी कोई नहीं, बिजली को नहीं, लाइट गई है। आइए वाह। और ये जी मोरिंगा, ये मोरिंगा ही है। ये कैसे ये जड़ा स्वांज ना, हाँ ये मोरिंगा भी देते हैं अपने बर्ड्स को। वाह जी वाह, ये वाकई इसमें ना बहुत ज़बरदस्त ये फीड है, अगर ये मुर्गियाँ खाएं तो बहुत ज़बरदस्त। अच्छा ये किया है इन्होंने पानी के लिए। अच्छा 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 अच्छा, ये आइडिया सही है, ये भर दें इधर से पानी नीचे आ जाएगा। एक किसने बनाया नहीं? ऐसे पानी की इसी पाओ पानी। तो मछलियाँ हैं को ना, ये देखेंगे फिश देखेंगे। अभी हम जा रहे हैं बाहर, फिश फार्म है ना वो दिखाने आपको। पहले भी एक वीडियो है, ये आरे से ये बनाते हैं पाए पावे तो पाई गद्दे देखे, दिल करता है लेकिन ऊपर बैठे हैं जी। हाँ बैठ जाओ, ऊपर तरोड़ा डाल के बैठे हो। ये हाय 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 छोटा भाई जी इसमें अम्मा आई है, ये मारनी है भाई गाल सुनो, धोती अपनी है तेरी भाई आती है छोड़िया है चंगा कितनी बद्दी है भाई है क्या है ऊपर तरोड़ा का खोल के खा लेंगे। कितने पैसे देसी थे जासी? हां मछली ठीक चाचू आप पहले फिश फार्म देखिए, साथ ही है। तो ये क्या है अंदर? यार समझ ये देखेंगे ये मछली क्या बात है यहाँ पे जी, क्या बात है। वो देखो देखो एक मछली है साइड पे, ये भी एक जैसे बात हो गई है ना, ये वो नीचे ये आम पे चली गई। हाँ इधर से बहुत ही गई है बड़ी। अंकल जी चले गए ऊपर, वो चले गए अंकल जी। ओ तो क्यों उधर ना पिजन भी रखे हैं साथ, वो भी देखा है। अब हाँ पहले ये इधर नजर मारते हैं कि क्या हो रहा है। ये क्या बना रही है? ये काम होता ही रहता है। ये क्या है? ये मेरे ना स्टोरेज है, पानी स्टोर करने के लिए बनाया है, टैंकी होगी। ये मेरे ख्याल है जो फिश ऐसे पकड़ते हैं, हाँ हाँ वो इसमें रखेंगे, बाद में दे देंगे, बेचेंगे। हाँ चाचा क्या हाल है? ठीक है जी। ये क्या बनाया ने? उधर काट के इतना तो वकील साहब किधर गए ना? काम की लग चाचा ये दो बनाए ने, टोटल त्रै बनाए ने।
तो उस विच तो मच्छी को नहीं अगले च सारे चल आ दे चलो जंप करो जी ए खैर वे ये गया था मारा था तो पौधे काट छोड़े ने नहीं था भी कुछ बना सकते जंगल से याद है अच्छा फोटो लिया था वो छोटा जंगल से बनेगा ये रही सन एक ये है जी फिश फार्म मेरा गुला इतना मगराबी है नहीं हसी है जगह बहुत ज़बरदस्त है ना ये सूख है पानी है इसमें भी बहुत है अभी कम ही करना है ना पानी उन्होंने क्योंकि अभी नेक्स्ट मंथ इधर से जो फिश निकालेंगे ये तो पानी फिर कम ही होगा ना हाँ ये है जी अभी हम ये है बड़ा फिश फार्म जो उनका ये इसके साइड पे हम चल रहे हैं इससे एक बड़ा भी है आई थिंक वो आगे है एक ये था इवनिंग वॉक के लिए सबसे बेस्ट प्लेस है ये पुरसकून कोई शोर शराबा नहीं नथिंग और इस साइड दरिया झेलम पता है कि ले साल बैठे अच्छा ले जाए इसमें हाँ पता चल जाता है क्यों नहीं चलता ये है वो मोरिंगा जो उधर मुर्गियों को डाल रहे हैं ये मोरिंगा एक लगा हुआ है ना हमारे घर भी बाहर वो नीचे अच्छा जी ये हट देखें जी ज़बरदस्त हाँ एक ये है छोटा फिश फार्म अच्छा ये इधर होते हैं अंकल ये लाइट भी लगी हुई है रात को मेरे ख्याल है इधर सोते हैं क्योंकि मछली चोर है ना जो वो बहुत हैं एक वो हैं जनाब ये भी है फिश फार्म माशाल्लाह से इतना बड़ा है जैसे ये पूरा दरिया लग रहा है जी गाइस तो हमने अभी जनाब आपको ये 2-3 बताए हैं इनके जो फिश फार्म्स हैं और चांद भी नज़र आ रहा है माशाल्लाह तो अभी हम वापस जा रहे हैं बहुत अच्छा ट्रिप रहा है हमारा क्योंकि अभी फ़िश हमें नज़र नहीं आई क्योंकि पानी कोई ये गंदा है इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो जब बनाएंगे हम तो मे भी जब ये फ़िश वगैरह निकाल रहे हों फिर हम आएंगे इधर बहुत बड़ा एरिया है पहले यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रीज़ थे अब तो इन्होंने कट कर दिए क्योंकि ये इस बिज़नेस की तरफ आ गए हेलो तो अब मैं और अब्दुल्ला साहब जनाब वापसी की तरफ गामज़न है और चाचा कैसे बहुत प्यारी डक्स है ये तो माड़ा जाए ओ छोड़ो चाचा कैसे अब्दुल्ला रहने दे लग जैसी है चाचा रहने दे उसे ये अब्दुल्ला साहब कह रहे हैं जनाब मैंने ना चाचा नहीं और चाचा रहने दे अब्दुल्ला जी इधर आ जाओ और ना चाचा कैसी हम जनाब ऊपर आ गए हाँ अच्छा घोड़ी आनो चल इधर निकल इधर कुकड़ चाचा कबूतर केड़े च ने परले च लगे ये चीज अच्छा ऐसा ही कितनी ने मतलब इधर से ना पिजन अंदर जाते हैं नाइस बाहर ना आओ फिर अब एक कबूतर थी बहुत नाइस ना को थले भी हो रेड नहीं ऐ ऊपर बहुत प्यारे ये तो बाहर तो तक नहीं इसकी ये सामने है जो देते नहीं इधर भी अभी लाइट का मसला है पिजन भी बहुत नाइस है वो जो फैंसी है ये भी देखिए ये लो
सब हेल्दी है ना। हमारे यहाँ जितने दाने डालो उतने ढीले ढीले। इनकी से जगह सही बनी हुई है ना। ये हमें भी लेने हैं कैसे ऐसे है। ओ आ गई जी असल चीज़ अब आ गई है। अगला जी बंद करो जी इसको जी आगे। ये चेक करें जी माशाल्लाह। अब्दुल्ला मार्सिया चाचा मार्से से अब्दुल्ला लग जाएगी। अब्दुल्ला मारेगा। माशाल्लाह बस जबरदस्त अब्दुल्ला। वकील साहब ना गल करो। आहो लहसुन सच्ची गल है इसे पेट जाना तेजू आपके पीछे पीछे भी एक आया है भाई ये बूटे खाना मारना ਉਹ ਇੱਥੇ ਦੀ ਗਿਆ ਉਹ ਵਾਲਾ ਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਅਜਾ ਵੀ ਆਇਆ ਸੀ ਬਲੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਲਾਡ ਕਰਨੀ ਤੂੰ ਥੋੜੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਲਾ ਲਾ ਆ ਤੂੰ ਬੱਚਾ ਕਾਲੇ ਗਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਟੱਕਰ ਬਣੀ ਨਾਨੀ ਕਰੋ ਫਿਰ ਨਾ ਉਹ ਥੋੜੀ ਥੋੜਾ ਕੁਝ ਮਗਰ ਆ ਗਿਆ ਪੂਰਾ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ स्केल कटिंग जैसे आप बोलो मैं करना जरा एक मस्ती मस्ती आजा आजा डर गई डर नहीं गया थोड़ा पीछे हो रहा है ओ ये इसको पकड़ना है जैसे कि कोई टक्कर तो हम ये टक्कर मारना ना अच्छा अच्छा चाचा कितने टोटल है ये 14 अच्छा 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 आने नहीं लगे और इन्हें या पैर कदे खिलाए ना टूट की लपड़ तके तो दिया पे अचानक दिया पे खोल पे ना उड़ा कारो ये बच्चे चाचा जख्मी ना हो जाए चाचा जख्मी ना हो जाए अच्छा बनाया जी जी चाचा पतला डर है बड़ा थोड़ा ओ टक्कर बड़ी डब्बी मारना ओए ओए ये अंदर आ गया ये शो का ना तो ना मारना चाहिए वो बचे भाई और कोई डडे इसी डडे नहीं और आना नहीं होना भाई ए कोई मारने आइए तो करे मत हो जाना फट गया ए सादे ये भेजा ना ये पेड़ा सही सुन गया अब्दुल्ला फिर कोशिश कर रहा है कि वो आए मेरी तरफ पीछे गया एकदम टक्कर मारेगा मेरे यार पाजी के साथ क्या पड़ो ना है खुला है फिर टाइप कोई चंगा है साडे ना लाड करना है ना साडे ना ओए ओए डरना है
जी गाइस, तो ये थी आज हमारी छोटी सी वीडियो। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। तो अभी हम इधर ही हैं, इनके साथ थोड़ा और टाइम स्पेंड करेंगे। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। और ये लास्ट में ये देखें जी, गुलाब का फूल, माशाल्लाह ब्यूटीफुल कलर। हाँ सही फन है जी इधर। चाचा दो ठीक ही लेंस नाल। हाँ जी ना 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 छोड़ दे। चाचा कितने पेड़ू न? 4। अच्छा तो बाकी सारियां पेड़ा। अच्छा अच्छा इन्हें कजले आखने बहुत खूबसूरत। ये महंगे न? ये चाचा कितने तक हो सीख? ये जनाब है कोई 40 की हिसाब है। चाचा बकरियां रखन? बकरियां यार ऐसा जाड़ा बड़ा करना ना लपेंट है, साऊ माल है। एक खा जाना और तके ना उन्हें लकड़ियां ने यार साऊ श्री। आओ इधर निकल गई था उधर निकल गई। हैं भाई वो दुनिया पे डॉग ओ कौन ना वजन नहीं बड़ा ना वो बढ़िया हो जानी है अब्दुल्ला। डॉक्टर टाइम हो यार फिर हो काम है। चाचा इसकी ये भी ताक है तकी कुतियाल तकी ना वो बाल फन है जी। आहो बंदे 3-4 होने डरे ना राती ना मसला सी हैं। ਉਹ ਤੱਕ ਜੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਹੀ ਉਧਰ ਤੱਕ ਹੁਣ ਬਣਾਓ ਨਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਓ ਇਹ ਹੋਣਾ ਮਣ ਕੇ उधर ले गई इसकी तरह। ਉਹ ਖਾਨ ਕਦਾ ਕਿਧਰ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਨਿੱਕਾ ਕੁੱਤੇ ਨੇ इन्हें की था टक से ਬੱਚੇ ਤੱਕ ਨੇ ਕੁੱਤੀ ਨੇ ना केड़ी सुई है? अच्छा यार बनाए ओ खार भी मतलब बची बची अमन देसा भाई बच्चे किधर हैं? चाचा कुत्ती लड़ा है ना? नहीं लगी कुत्ती आ अभी हम आपको दिखाते हैं जी यहाँ पे ना। वाह जी वाह माशाल्लाह जी छोटे बच्चे। मगर लग गया चाचा इस कितने ने ले कुत्ती। अच्छा ये तो वीटरू लवा के ले आंदी कुत्ती। अच्छा अच्छा चंगा कुत्ता उत्थे बकरवादी साडे को ते त्रे कुत्तियां निकलियां कुत्तियां निकली तेरा मार गए बच्चे एक मेरा भाई ले गया। अच्छा चलो नस्ल ना बड़ी नस्ल बच जान दा बड़ी गल है। तके तुसी ना बंदा इत्थे डेरे ते नहीं आवन देना नहीं आवन देना इन्ना ना प्यो तुसी तको ना कदे। अच्छा डेंजरस है जी एडा भाने 1.5 लाख ना मालक आंदे वाह। ये सवारी करनी है इस तरह देखो दुए ना इस तरह ऐसे ऐसा सवारी करें चाचा। ओ आसम में जा खोती जरा फोन कर ले के भी ओ मार भाई निकी अब्दुल्ला नहीं चाचा रहने दो सही मारने ना साऊ है चाचा हम टैक्सी छोड़ो खोती अन्नी को नहीं जा अच्छा अच्छा अन्नी करना जरा की हो गया अच्छा जा अच्छा ले आ भाई कपड़ा ए कुत्ती आई कपड़ा को पालन या फरमाना जा हैं। आहा ऐसे कुत्ती ने अच्छा अच्छा रंग शंग सोना है भाई ये देनी चाहिए बच्चा छोड़ना नहीं खोती ना छोड़ी ना ये रुपया वाली खोती है फट के चाहिए ना मां क्लास मंडी में ले जाएंगे। ठीक है ले आओ ठीक है चल
अब्दुल्ला जनाब अभी ये सवारी करेगा। अब्दुल्ला में गिर जाओगे, कसम ना बैठो। हाँ सही पाक दे अच्छा हूँ फिर तुम्हारी जिम्मेदारी है। नहीं है जाना चल बस जंप मार के जा थोड़ा का टोर है इधर ये रहा अब्दुल्ला। राम ना लो राम। अब्दुल्ला क्या कितने तू ओ कोती क्या नहीं मोड़ को बना देने जरा क्या चल तू फेर का मोड़ आनो से। चलो अब्दुल्ला उतरो आप। अब्दुल्ला उतरो, बस करो आप। चलो मैं देखो ना जल्दी बनी अच्छा अब्दुल्ला चलो जी फिर ठीक है चाचा जी फिर अल्लाह सोने वाला है ताबे दत्ता क्या नाम है? मेरा महबूब महबूब भाई ठीक है जी मारे गले चक्कर चाचा हमारा कर सकूँ इंशाअल्लाह।